ये वाला बटन दबाएंगे 30 सेकंड का, ठीक है ना, इसी से टाइम बढ़ जाएगा। और देन स्टार्ट कर देना, स्टार्ट का बटन से, ठीक है ना। कोई दूध गर्म करना है या पानी गर्म करना है, सब्जी गर्म करनी है, वैसे तो माइक्रोवेव में करते हैं। माइक्रोवेव में 2 ऑप्शन है, हम माइक्रोवेव चलाएंगे तो इसमें वाट भी डालना पड़ेगा आपको, फिर मिनट्स भी डालना पड़ेंगे, तो इसलिए कंपनी ने डायरेक्ट कर दिया है। ये एक ऐसा बटन दिया है जिससे टाइम बढ़ जाएगा, देन स्टार्ट कर देना, वो एकदम स्टार्ट हो जाएगा, ना हमें वाट डालने की जरूरत, सिर्फ टाइम डालना है और स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। फास्ट प्री हीट, कोई चीज़ कहने का मतलब कोई चीज़ हमें अंदर बनानी है, इसके जैसे रोटी हुई या कुछ हुई, पहले प्री हीट होगा। प्री हीट हो गया, पहले अंदर का टेम्परेचर आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा इसमें, फिर स्टार्ट करना है। तो 200 डिग्री सेल्सियस दिखा रहा था ना, 200 डिग्री सेल्सियस जब अंदर का टेम्परेचर आ जाएगा तो बीप बोलेगा। जैसे मैं बटन दबा रहा था बीप बोला था ना, वैसे बीप बोलते तो फौरन ये टाइम आ जाएगा। टाइम आते आप गेट खोल देंगे बाहर का, ये रोटी हो या नान हो आप उसके अंदर रख सकते हैं, फिर गेट बंद करके देन स्टार्ट कर देंगे। बनी हुई रोटी रख सकते हैं? बनी हुई नहीं, बनाने की, बनी हुई। सर ये माइक्रोवेव और कन्वेक्शन, हम इसमें गरम भी कर सकते हैं और बना भी सकते हैं। कन्वेक्शन में आता है हमारा सर केक और पिज़्ज़ा, इसमें हमारे दोनों चीज़ चलती है, मैक्रोटॉन चलता है और हीटर चलता है, तो इलेक्ट्रिसिटी ज़्यादा लगती है, इसलिए कंपनी ने क्या कर दिया, माइक्रोवेव अलग कर दिया, कन्वेक्शन अलग कर दिया। ऐसी सेम माइक्रोवेव ग्रिल का है, ग्रिल अलग कर दिया और माइक्रोवेव अलग कर दिया। माइक्रोवेव तो साथ ही साथ दे रखा है इन दोनों में। अब आते हैं सर कन्वेक्शन में। कन्वेक्शन में कोई चीज़ हमें, जैसे मान के चलिए कन्वेक्शन में केक और पिज़्ज़ा, इसके साथ ग्रिल भी आएंगे सर, वो लेके आएंगे आप मेरे को। सर ये हमें करना है केक और पिज़्ज़ा के लिए, पहले ये प्री हीट होगा, ठीक है ना, इस 180 डिग्री सेल्सियस अंदर का टेम्परेचर है और स्टार्ट कर देना है इसको। ठीक है सर। ये बटन काम नहीं कर रहा था। कन्वेंशन सर हमारा केक और पिज़्ज़ा आता है, इसमें 9 मिनट या 10 मिनट का टाइम रहता है सिर्फ। चाहे आप केक बनाइए चाहे पिज़्ज़ा बनाइए, उसमें 10 मिनट तक रहता है, 10 मिनट से ऊपर नहीं रहता, 10 मिनट से नीचे नीचे ही रहेगा। ग्रिल, ग्रिल में कोई चीज़ हमें सेकनी है, जैसे ब्रेड हो गए, समोसे हो गए, सिर्फ सेकने के लिए, तो आप ग्रिल दबाएंगे, ग्रिल में फिर आप टाइम डालेंगे, 10 सेकंड का भी है सर, मिनट्स में भी है, हावर्स में भी है। मिनट्स में डालेंगे हम और स्टार्ट कर देना है आपको। 5 मिनट का डाला, 5 मिनट जैसे कंप्लीट हो गए यहाँ एंड आ जाएगा और गेट खोल देना है आपको। स्टॉप करके आप अपनी रेसिपी चेक कर सकते हो गर्म हुई है या नहीं हुई। माइक्रोवेव में सर गर्म करने के लिए होता है, ये वाट आ गए, ये वाट डालने पड़ेंगे आपको, जैसे कम आंच होती है ना, धीमी आंच, वो डालना पड़ेगा। फिर टाइम डालना है आपको, फिर स्टार्ट करना है। तो जैसे मैंने आपको बताया था ना, हम यहाँ से भी कर सकते हो गर्म, तो हमने क्या इसमें 2 चीज़ें डाली, हमने वाट भी डाले और टाइम भी डाले। हमने इसमें क्या करा, सिर्फ टाइम भी डाल दिया डायरेक्ट और स्टार्ट कर दिया गर्म करने के लिए। वेजी, वेज में सर जैसे आपको पाव भाजी बनाना है या मटर पनीर बनाना, मटर पनीर ले लीजिए आप, वेजी दबाया आपने, मटर पनीर हमारा 2 पे है, तो ये 2 आ गया, तो बंद करेंगे आप और स्टार्ट कर देना। ऑटो टाइम है ये सर, 13 मिनट, जहाँ ऑटो आ गया वहाँ ऑटो टाइम लेगा, खुद ही लेगा टाइम। काइट नूडल्स, हमें कोई मैगी वैगी बनाना है, ये वेजी पास्ता नूडल्स, नूडल्स हमारा 2 पे है, 2 आ गया सर, ये स्टार्ट 13 मिनट, ये ऑटो टाइम है सर। इसमें हेल्दी कुकिंग में हमें दलिया वलिया कुछ बनाना है, तो हेल्दी कुकिंग में सर दलिया ये रहा हमारा 4 पे, गेट बंद करेंगे आप सेम वैसे ही और स्टार्ट कर देना है। टिक्का सीरीज में चिकन टिक्का, आलू टिक्का जो भी बनाना है आपको, पनीर टिक्का, टिक्का सीरीज ये नहीं सर, चिकन टिक्का, पनीर टिक्का, फिश टिक्का, आलू टिक्का। आलू टिक्का हमारा 5 पे है, 5 आ गया, 26 मिनट में आलू टिक्के।
कैफेटेरिया में सर आपका ढोकला हो गया, तो ये ढोकला हमारा 5 पे है और स्टार्ट कर दिया 6 मिनट में। इंडियन बेस्ट में हमारा इंडियन बेस्ट में चिकन बिरयानी जो इंडियंस होती है, फिश करी, इस पे लिखा है सर कोड से फिश करी हो गई। इंडियन बेस्ट में फाइनल फिश करी और स्टार्ट कर दिया हमें 15 मिनट में। ये घड़ी के लिए सर क्लॉक जो टाइम हमारा, ये पावर डिफ्रॉस्टिंग हम रेफ्रिजरेटर में फ्रीजर में मीट रखते हैं और फ्रूट रखते हैं, जम जाते हैं पत्थर की तरह, उसको नॉर्मल कर देंगे। 1 पे मीट है, सेकंड में हमारा चिकन है, थर्ड पे हमारी फिश है। तो चिकन हमारा 2 पे है, पावर डिफ्रॉस्ट डाला, फिर हम सर ग्राम डालेंगे कितने ग्राम का है वो, फिर उसके बाद स्टार्ट करना है आपको। सॉरी, इसमें ग्राम डालना पड़ेगा बस आपको। ठीक है सर। और इसमें सफाई का ये है, पानी लेंगे जैसे अभी नॉर्मल है, इसके अंदर नींबू निचोड़ना है आपको। ठीक है, आप इसको अंदर रखेंगे, यहाँ पे गेट बंद करेंगे, टाइम डालेंगे 4 से 5 मिनट का और स्टार्ट कर देना है। जो हमने नींबू निचोड़ा है उसकी भाप वो चारों तरफ फैल जाएगी, इसको निकालेंगे, फिर एंड में आप सूती कपड़ा लेके साफ कर देना है आपको, बस। आगे समझ में। सिंपल और है। ये बटन एक दब नहीं रहा था भैया, वो सही है? नहीं मैम, वो इसमें है ना, यहाँ पे माइनस घटाने के लिए ग्राम और उसके ये पावर डिफ्रॉस्टिंग के लिए दे रखा है ये वाला। ये मैं दबा रहा था, दम नहीं रहा था। और ये मिनट्स और ये हावर्स, ये इन चीज़ों के लिए ज़्यादा आइटम और टाइम ज़्यादा बढ़ाना ना, मिनट्स में बढ़ाने और ज़्यादा, तो ये उनके लिए दे रखा है। ये सेकंड्स में, ये 10 सेकंड का या 3 सेकंड है, ये 10 सेकंड का काम करेगा और उससे नहीं करेगा। अच्छा, जैसे भैया ये कह रहे हैं मटर पनीर, तो सब्जी छौंक के तो वहीं लानी पड़ेगी, बनेगी इसमें, ऐसे करके बनेगी? सारा सामान मिक्स करके इसमें रखना है। हाँ, और इसके बोल में रखता है। इसको बोल लगाते हैं। इसके बोल तो होंगे उसमें। बताया जितने सारे पे घर के मेंबर नहीं, वो तो वैसे गरम वाला कर लो, ये तो ऐसे ही है, गरम गरम कर लो। गरम करने के लिए भी, बनाने के लिए केक और पिज्जा बना लो, टिक्की बना लो। इसमें चाइल्ड लॉक लगता है? चाइल्ड लॉक वाला नहीं है। चाइल्ड लॉक नहीं लगेगा। जैसे ढोकला तूने भाई पूजा बनाती है, तो बिना पानी के ऐसे रख दोगे? बन सकता है। जी सर। इसमें बन क्या क्या सकता है? क्या क्या बन सकता है इंडियन बेस्ट में, जैसे इंडियन बेस्ट में चिकन बिरयानी भी आ गई, बहुत चीजें आ गई, सबके अलग अलग है। इंडियन बेस्ट में सर ये लिखे सारे कोर्स जो आपको बना, जैसे इसमें लिखा है मटर पनीर। हाँ, मटर पनीर बन सकता है। मटर पनीर बन सकता है तो टमाटर आलू भी बन सकते हैं। टमाटर आलू भी होगा सर, मतलब अगर हम अपने आइडिया लगाएं दिमाग का तो बन सकता है। बन सकता है। ये नहीं कि फिक्स नहीं है, नहीं, जो इसमें लिखा है वही जो बने। इसमें रखा है वो आप नेट से देखो, सर्च करो, अपने आप आइडिया लगाओ तो बन सकता है। एग्जांपल के तौर पे उन्होंने कुछ बेसिक हाँ, ये टॉपिक बेसिक नॉलेज के लिए है नॉलेज कि आप ये चीजें बना सकते हो। बिल्कुल सर। बाकी हम अपना नेट से मेन्यू देखें, नेट से आइडिया लगाएं, जी जी सर्च करें कि इसमें कौन सा टाइम कितने हिसाब से डालना है। जी। और जो बेसिकली इसमें माइक्रोवेव का फीचर है वो किस लिए? गर्म करने, माइक्रोवेव गर्म करने के लिए होता है, कन्वेक्शन सेकने के लिए नहीं, ग्रिल होता है सेकने के लिए, कन्वेक्शन होता है केक और पिज्जा के लिए। ठीक है, ठीक है ना। और यहाँ से लेके और यहाँ तक सर ये ऑटो टाइम है। ठीक है, इसमें आपको टाइम नहीं डालना। ओके। सिर्फ पावर डिफ्रॉस्टिंग में क्या है, हमें ग्राम डालना ओके। पड़ेगा। अब मान लीजिए जैसे इसमें मटर पनीर था, जी उसके लिए ऑटो मेन्यू है। अब हाँ। इसमें हमें कोई और सब्जी बनानी है तो कौन सा बटन दबाना है? सर उसके हिसाब से देखना पड़ेगा ना। अब जैसे वेजी है, वेजिटेबल्स हो हाँ गए, जी। तो वेजी में हमारा कहाँ गया वेजी, ये रहा वेजी, मटर पनीर हमारा ये रहा, आलू गोभी हो गई, ठीक है सर, अच्छा अच्छा, करेला मसाला हो गया, ठीक है, आलू मेथी, ठीक है। मतलब जो उससे मिलती जुलती वेजी सब्जी में है, आते हैं, जो वेजी में वेजी से मिलती जुलती सब्जी है, बिल्कुल सर, उसको उसके हिसाब से वेजिटेबल जो बनाए। रहते हैं। उसमें टेम्परेचर और टाइमिंग इसकी अपनी टेम्परेचर है। नहीं डालना हमें इसमें, टेम्परेचर और टाइमिंग अपने आप ले लेगा, बिल्कुल सर, अपने आप ऑटो समझ टाइम। जाएगा। बिल्कुल सर। सिर्फ जो नॉनवेज बनाते हैं उनके लिए ग्राम्स का सेटिंग उनके लिए, नॉन नहीं बनाने का नहीं है, नॉन वेज का वो प्री हीट करने के वो लिए। प्रीहीट करने के लिए चाहिए, वो Defrost। पावर डिफ्रॉस्ट करने के लिए, नॉर्मल करने के लिए रहता है, Normal। उसमें उसका वजन डालना जरूरी है। ठीक है। अच्छा, अब जैसे तू माने ढोकला